ये आपके साथ भी कभी ना कभी हुआ होगा कि जुकाम से पहले गला में खराश या जलन महसूस होती है। आखिर होता क्यों है? यह चीज 1 से 2 दिन ही होती है, पर अगले दिन से ऐसा जुकाम होता है, ऐसा जुकाम होता है कि सभी जगहों में से पानी टपकने लगता है। ये आपके शरीर का वार्निंग सिग्नल होता है। जब कोई सा भी वायरस नाक या मुंह से चला जाता है तभी यह होता है। सबसे पहले वायरस जाने के बाद गले के अंदर परत होती है, उस पर हमला करता है और इससे गले में इन्फेक्शन और सूजन शुरू हो जाती है और इसके बाद हमें गले में खराश और जलन महसूस होती है और इस समय आपके इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाता है वायरस से लड़ने के लिए। लेकिन जैसे जैसे वायरस भी बढ़ता है वैसे वैसे हमारे लक्षण भी बढ़ते हैं, जैसे कि जुकाम हो जाना और नाक बहना शुरू हो जाती है। जब कोई सा भी वायरस या मिट्टी हमारे नाक में चली जाती है तभी नाक के नसें दिमाग को सिग्नल भेजती है कि कुछ गलत चीज नाक में घुस चुका है और इसके बाद हमारा दिमाग लंग्स को आदेश देता है कि इस गंदगी को शरीर से बाहर निकालो और हमें छींक आना शुरू हो जाती है। जब वायरस शरीर के अंदर चला जाता है तो हमारा इम्यून सिस्टम एक बलगम बनाता है और यह बलगम वायरस को पकड़कर बाहर निकाल देता है और यह बलगम हमारे नाक से ही बहता है क्योंकि वायरस को गंदी चीज पसंद होती है ना, बलगम हमारे शरीर के वेस्टेड पार्टी होता है और बस यहाँ से सब कुछ चालू होता है, नाक बहना, छींक आना और यहाँ से लीकेज चालू हो जाता है। और आप इस साल में कितनी बार बीमार हुए कमेंट में जरूर बताएं और लाइक से सब्सक्राइब कमेंट करना ना भूलें।